आज हम लोग किसकी कॉलोनी में आ गए इतनी बर्ड्स लेके। अपने डेली रूटीन की तरह आज भी इन लोग को दे देते हैं सॉफ्ट फूड एंड थोड़ा सा पानी में तुलसी मिला के। मेरे 4 नंबर पेयर की फीमेल जाने वाली है नई घर में। 4 नंबर में अब यही दोनों की जोड़ी बैठेगी। अपनी एक्स्ट्रा फीमेल को उठा के चल देते हैं कॉलोनी की तरफ। वहाँ पे बहुत सारी बर्ड्स हैं, इनकी फ्रेंड्स भी बहुत सारी बन जाएंगी। इनके नए घर में डालते हैं इनके नए फ्रेंड्स के साथ। तो यहाँ पे बहुत सारी बर्ड्स हैं, इनको देख के आप लोग सरप्राइज हो जाएंगे। वो वीडियो कल आएगी, बहुत ज्यादा ही बड़ा सरप्राइज होगा, आप लोग देख के एकदम खुश हो जाएंगे। वो बड़े सरप्राइज की वीडियो तो कल आएगी, तो उससे पहले हम लोग आज खिला देते हैं इन लोग को खाना। जो है इसमें कोई भी चेंजेस आप लोग को दिखे हो 10 दिन में, तो आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कि इसमें कितने चेंजेस आए हैं। तो फिर ये इतनी तेज खाने लगा है कि इसका कोई तोड़ नहीं है। देखिए कितना तेज खा रहा है, किसी की नजर न लगे। ये रहे मेरे भांजे की तरफ के टंके के सरप्राइज। तो इन दोनों का मैं क्या नाम रखूं आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। कोई अच्छा सा नाम बताइएगा जिससे देख के एकदम खुश हो जाए। तो चलिए चलते हैं, ये वीडियो को एंड करते हैं। अब कल मिलते हैं एक नए सी खतरनाक सरप्राइज के साथ।